हेलो दोस्तों, मैं विकास। आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो है फिलिप्स का एलईडी टीवी। यह 20 इंच का एलईडी टीवी है। तो इसमें नो पावर का प्रॉब्लम है और इसमें रेड लाइट भी ग्लो नहीं कर रही है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसके पावर सप्लाई में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है, इसको देखने के लिए आप लास्ट तक वीडियो में बने रहें। इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Welcome to my channel Prem Electronics. Subscribe and press bell icon. तो इसका बैक कवर हमने ओपन कर लिया है। तो इसको आपको एक निगाह पूरी इसके बोर्ड पे देना है, क्योंकि आधा प्रॉब्लम आपका वैसे ही क्लियर हो जाएगा कि प्रॉब्लम किधर से है, क्योंकि इसका पावर सप्लाई या सेकेंडरी साइड में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ध्यान से देखने पे यह जो मॉसफेट लगा हुआ है पावर सप्लाई में, यह ब्रस्ट हो चुका है, फट चुका है। और इसके बगल में 2-3 रेजिस्टेंस और जो छोटे छोटे ट्रांजिस्टर या मॉसफेट लगे हुए हैं वो भी ख़राब हो सकते हैं। तो यह हमने मॉसफेट ओपन कर लिया है। तो इसका आप नंबर देख सकते हैं 70R900। यह 3 लेग की मॉसफेट है। यह आपको मार्केट में मिल जाएगा। और मार्केट का जो प्रोडक्ट मिलता है वो थोड़ा लोकल भी रहता है। वह दूसरे तीसरे आपको ज़रूर इसका प्रॉब्लम दोबारा से मिलेगा। तो इसके स्थान पे आप क्या कर सकते हैं, इस तरह का जो 5 वायर का एक मॉड्यूल आता है जो 465 या 565 के नंबर से यह मिलता है। यह 5 वायर का पावर सप्लाई है, जो कि यह आप देख सकते हैं इसको किस तरह से कनेक्शन करना है। यह आपको नेट पे काफ़ी लोग अपलोड किए हुए हैं यूट्यूब पे कि इसका किस तरह से कनेक्शन करते हैं। अगर आप लोग इस तरह से सप्लाई मतलब इसका वायर कनेक्शन करते हैं तब पर भी यह कभी कभी नहीं चलता है और कभी कभी चालू भी हो जाता है। तो लोग सोचते हैं कि यह जो मैंने मॉड्यूल लगाया हुआ है यह ख़राब है। देखिए, आप हमने इसमें पावर सप्लाई दिया है तब पर भी इसमें कोई वोल्टेज नहीं बन रहा है। तो आपको क्या करना है, यह देख सकते हैं, यह डिस्चार्ज करेंगे एक बार यहाँ पे, क्योंकि यह पावर कंज्यूम करके यह अंदर रखेगा, क्योंकि यह जब तक बाहर सेकेंडरी पे आपको सप्लाई नहीं भेजता तब तक यह चार्ज रहेगा। तो यह जो सेकेंडरी जो कॉइल है इसमें ट्रांसफार्मर में, उसको एक लेग कट कर लेना है। और जो यह आप देख सकते हैं यह ग्राउंड से अटैच है और उसी से जॉइंट रहेगा वह डायोड। यह जो सेकेंडरी है, यह सेकंड जो कॉइल है उसमें यह डायोड जॉइंट रहेगा। और कपलर का 4 नंबर पिन आपको किट से बाहर निकाल लेना है, मतलब डिसोल्ड कर लेना है उसको। तो यहाँ पे आपको इस तरह के एक कैपेसिटर ले लेना है जो कि 47 UF 50 वोल्ट का यह कैपेसिटर रहेगा। तो यह आपको यूज करना है। और इसको लगाने का तरीका मैं आपको सरल एकदम बता दे रहा हूँ। यह जो माइनस है और यह प्लस, तो जो प्लस वाला पॉइंट है आपको डायोड के साइड में और जो माइनस का पॉइंट है वह ग्राउंड कर देना है। यह आप देख सकते हैं। और यह PCB से आपको कट कर लेना है, जैसा कि मैंने आपको क्लियरली दिखा दिया है। यह देख सकते हैं आप, यह हमने जो माइनस वाला कैपेसिटर का पॉइंट था वह हमने ग्राउंड कर दिया है और दूसरा प्लस का पॉइंट हमने डायोड से ज्वाइन कर दिया है। तो इसका कनेक्शन आप उसी तरीके से करना है, लेकिन इसका किट से आपको डायोड को कट कर लेना है। तो एक बार हम यहाँ पे पावर देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ 21 वोल्ट ओके हो गया है, जो जबकि यह डायोड जब जॉइंट था तो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं बन रहा था। तो काफ़ी टेक्नीशियन यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मेरा जो मॉड्यूल है वो ख़राब है, लेकिन वह ख़राब नहीं रहता है। इस तरह से आप लगाएंगे आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। तो यह देख सकते हैं हमने किस तरह से ज्वाइन किया हुआ है और इसको हमने फिक्स कर लिया है। ऐसे ही आसान ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें।
और आप हमसे टेलीग्राम से भी ज्वाइन हो सकते हैं, फेसबुक से भी और इंस्टाग्राम से भी। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से डायरेक्टली हमसे ज्वाइन हो सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं इसका रेड लाइट भी ग्लो करने लगा है। ऐसे ही आसान ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये आप देख सकते हैं यह वीडियो एकदम अच्छे से बन रहा है। यह थोड़ा डिस्प्ले फूट चुका है, यह कस्टमर को पता था, उसने पहले ही बताया था कि यह डिस्प्ले इसका फूटा हुआ है, बट इसका सप्लाई प्रॉब्लम है तो यह बन चुका है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।